डॉक्टर एल डी गौतम, बताना है बच्चे को बुखार के साथ खांसी, चेस्ट में जकड़न, कंजेशन के कारण चेस्ट में जकड़न, सांस लेने में प्रॉब्लम, बलगम न निकलना, खांसी करने में प्रॉब्लम, उसके साथ बुखार आ जाना। आइए जानते हैं बच्चों को दवा क्या देना है। बच्चा है तो उसको ठंडा चीज से बचाना है। आइए देखते हैं दवा। बच्चों को ठंडा चीज से बचाना है और बचाने के लिए माँ की जरूरत होती है। माँ ठंडा चीज ना खाए। पहला दवा जो है मैकबेरी 2 ml 3 टाइम। अगला जिंक, पानी में घोल के 2 ml तक सुबह शाम पिलाना है बच्चों को। डोलो 120 mg का 2 ml, फीवर बना रहेगा 3 टाइम पिलाना है। क्योंकि बच्चे को क्या है, सर्दी और खांसी और जुकाम, उसके साथ साथ बच्चे के चेस्ट में जकड़न, कंजेशन के लक्षण है, उसको सांस लेने में भी प्रॉब्लम है और उसे बार बार बुखार भी आ जाता है। महासेफ, महासेफ 50 2 ml 2 टाइम। अब बच्चे को जकड़न है, एजी 250 1.5 ml रात में। उसके साथ बच्चों के नेबुलाइजर नेबुलाइज करते रहिएगा। नेबुलाइजेशन जब बच्चों को दिन में 2 बार नेबुलाइज करेंगे तो जो जकड़न का लक्षण होता है ये कम हो जाता है। अब बच्चे को 10 से 15 दिन दवा खिलाइए। ये ध्यान में रखिएगा कि बच्चों को फीवर का जो लक्षण है ये आता रहेगा, घबराने की जरूरत नहीं है, जिसको कह रहे हैं बुखार। जकड़न जैसे कम हो जाएगा, फीवर वैसे खत्म हो जाएगा। धन्यवाद।